नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लैपटॉप में कीबोर्ड साउंड को कैसे इनेबल करते हैं। जैसे हम मोबाइल में कीपैड को ऑन करते हैं, इसी तरह से लैपटॉप में भी हम कीबोर्ड साउंड को इनेबल कर सकते हैं। और ख़ास करके इसका यूज़ हम इसलिए करते हैं कि कोई बटन काम कर रहा है या नहीं, इसको चेक करने के लिए। बाकी हम इसको हमेशा के लिए इनेबल भी रख सकते हैं। तो यहाँ से हम पावर बटन को दबाएंगे और उसके बाद F2 दबाते जाएंगे। जैसे यहाँ पे लोगो आएगा, हम F2 दबाएंगे। F2 दबाने से बायोस में हम एंटर हो जाएंगे। और ये जो फीचर है अलग अलग लैपटॉप के लिए अलग अलग होता है। तो यहाँ से हम जो एरो की है, इससे हम अलग अलग टैब में मूव करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम एक बार राइट वाले एरो को दबाएंगे तो ये एडवांस्ड वाले ऑप्शन में आ जाएंगे। और यहाँ पे सबसे नीचे हमको एक ऑप्शन मिलेगा कीबोर्ड क्लिक वाला। ये रहा ऑप्शन कीबोर्ड क्लिक। यहाँ पे हम एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे इनेबल और डिसेबल का ये ऑप्शन आया। तो यहाँ पे हम इसको इनेबल करके और एक बार एंटर करेंगे। और एंटर करने के बाद हम ये जो राइट एरो है, ये राइट एरो, यहाँ से हम इसको दबाते जाएंगे तो हम यहाँ पे एग्ज़िट वाले टैब में आ जाएंगे। ये हमारा है एग्ज़िट टैब। एग्ज़िट टैब में हम आ गए हैं। तो हम यहाँ पे सबसे ऊपर जो एग्ज़िट सेविंग चेंजेस का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे हम एंटर दबा देंगे। और यहाँ पे ये येस और नो पूछेगा तो हम सीधा येस पे एंटर कर देंगे। और इसके बाद जब हमारा लैपटॉप चालू होगा तो जो कीबोर्ड साउंड है वो इनेबल हो गया होगा। तो जैसे हम कोई भी की प्रेस करेंगे तो कीबोर्ड का साउंड जो है बोलेगा। तो हम कुछ समय तक वेट कर लेते हैं। अब देख सकते हैं कि मैं अगर एस्केप भी दबा रहा हूँ तो ये बोलेगा। तो अभी हमारा लैपटॉप स्टार्ट हो रहा है। तो जैसे कि ये ऑन हो चुका है, लेकिन अभी भी अगर हम कीबोर्ड को कोई भी की प्रेस करेंगे तो ये बोलेगा, मतलब साउंड आएगा इसमें, जैसे हम मोबाइल के कीबोर्ड में साउंड आता है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। और वीडियो पसंद आया तो फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।